এই অনুষ্ঠানে যারা সহযোগ হিসেবে থাকবেন, ইস্টার্ন রেলওয়ে জোন প্রেসিডেন্ট অভিষেক কুমার বর্মা, ইস্টার্ন রেলওয়ে জোন সেক্রেটারি মিস্টার হরিন্দম তালুকদার, ইস্টার্ন রেল ভাইস প্রেসিডেন্ট মিস্টার কাশীনাথ গায়েন, আসানসোল ডিভিশন প্রেসিডেন্ট মিস্টার অংশুমান ব্যানার্জি, এনএফআর জোনের প্রেসিডেন্ট মিস্টার সারু কর্মকার, শিয়ালদা ডিভিশন প্রেসিডেন্ট মিস্টার অনুপম মাহাতো, ইস্টার্ন রেলওয়ে জোন অ্যাসিস্ট্যান্ট সেক্রেটারি অপর্ণা রয়, ইস্টার্ন রেলওয়ে জোন সংগঠন মন্ত্রী মিস্টার সামন কুমার, ভারতীয় রেল মালগোদাম শ্রমিক সংঘের চিহ্ন মালগোদাম শ্রমিক সংঘের চিহ্ন ভারতীয় রেলওয়ে মালগোদাম শ্রমিক সংঘের চিহ্ন অরুণ কুমার পাসওয়ানজি জিন্দাবাদ, অরুণ কুমার পাসওয়ানজি জিন্দাবাদ, রাষ্ট্রীয় প্রভারী মনঞ্জন কুমার জিন্দাবাদ। সকলকে ধন্যবাদ, সকলে আসন গ্রহণ করে নিন, যেতে হবে। প্রদীপ প্রজ্বলনের মাধ্যমে অনুষ্ঠান শুরু হয়েছে। এবার স্যারদের বড় ফুলের মালা দিয়ে স্যারদের সম্বর্ধনা দেওয়া। ভারতীয় রেল মালগোদাম শ্রমিক সংঘের জিন্দাবাদ, ভারতীয় রেল মালগোদাম শ্রমিক সংঘের জিন্দাবাদ, অরুণ কুমার পাসওয়ান জিন্দাবাদ, অরুণ কুমার পাসওয়ান জি জিন্দাবাদ, রাষ্ট্রীয় প্রহরী কুমার নারায়ণ জিন্দাবাদ। তো বড় ফুলের মালা দিয়ে স্যারদের সম্বর্ধনা জানানো হলো। হাততালি বন্ধ হবে না, কোন ইনস্টলমেন্টে হাততালি চলবে না। এই হাততালি নিজের জন্য দেবে, আর কারোর জন্য না। এই হাততালি আজ নিজের বাবলু সাপুই ও ইন্দ্রজিৎ ঘোষাল, তাই ধীরে ধীরে কমে যাচ্ছে, তাহলে বাঁধনাই চাইয়ে হীরা পাসওয়ানজিকে বরণ করে নিচ্ছেন মিস্টার কাশীনাথ গায়েনজি। সুখদেব বিশ্বাস, সিদ্ধার্থ ঘোষ, রিঙ্কি রক্ষিত ও মৌমিতা মদন, আমরা উপকৃত হব, কারণ স্যাররা এখানে যে বক্তব্য পেশ করবেন সেই বক্তব্যের উপরে দাঁড়িয়ে আছে আমাদের ভবিষ্যৎ। সুখদেব তপন দাস, এখন আমি মঞ্চে ডেকে নেব নৈহাটি গুডসের সর্দার বিশ্বনাথ হালদারকে। সবকে আমার তরফ থেকে নমস্কার এবং সবার, তারপরে আমি জানাই আমাদের ভারতীয় রেলের মালগোদাম শ্রমিক সংঘের মহামন্ত্রী
অরুণ কুমার পাসওয়ানজিকে নমস্কার। তারপরে জানাই আমাদের ভারতীয় রেলের মালগোদামের বিশিষ্ট অতিথি মনোরঞ্জন কুমারকে জানাই আমার আন্তরিক নমস্কার। আমি বেশি সময় নেব না, বেশি কথা বলবো না। রাষ্ট্র মহাত্ম অরুণ কুমার পাসওয়ানজি জিন্দাবাদ। ভাই বহনো, হম লোক বহু দিন সে কম 40 সাল সে হম লোক লড়াই লড় রহে হ্যাঁ মজদুর কে লিয়ে, জিসকে শক্তি ভবন মে সাহেব সিং বর্মা নে ওয়াদা কিয়া থা, ইসকি লড়াই লড়কর রেলওয়ে বোর্ড সে জিতায়া, রেলওয়ে বোর্ড নে মান লিয়া, মাই পাস দুঙ্গা, মজদুর কা মেডিকেল কার্ড দুঙ্গা, মাই শ্রমিক কা টাই করুঙ্গা, লিখি তো হম লোক কা প্রাণ মেরে পাস। জিতাই রেলওয়ে সোনা কে পটি লগা দেবে। মানে রেলওয়ে বোর্ড সে কি মেলা কমাই রেলওয়ে বোর্ড ডিফেন্স চল রা মজদুর কি কমাই ডিফেন্স চল রা হ্যাঁ রেলওয়ে কে বলা হাঁক কর দেবে, কল কব করোগে মানে মজদুর ভাই লোক কব করোগে, ইসকি কমাই লেকে নিচে সে উপর সব খা রা। লিডার ইতনা আচ্ছা বোলা, ইতনা আচ্ছা বোলা কি আপ লোক সমঝ গয়ে না, 90% তো সমঝ গয়ে হবে। তো আমি আজকে সেরকম কিছু বলবো না, একটা ছোট গল্প বলবো। গল্পটা এরকম, চাইনিজ ব্যাম্বু ট্রি, চায়না পাহাড়ি অঞ্চলে একটা বাঁশ পাওয়া যায়, তার নাম হচ্ছে চাইনিজ ব্যাম্বু ট্রি। ওটা একটা স্পেশালিটি আছে, স্পেশালিটিটা কি যে এটা 90 মিটার স্ট্রেট উঠতে পারে, মানে এত বড় বাঁশ কোথাও হয় না। তো এটা স্পেশালিটি কোথায়, যখন ওর অঙ্কুরোদ্গমটা ঘটে, মানে ওর বীজ থেকে যখন অঙ্কুরোদ্গম ঘটে, বীজটা যখন রোপণ করা হয়, বীজ অঙ্কুরোদ্গম হতে মিনিমাম 5 বছর লাগে। দিল সে প্রণাম করতা হুঁ। মানে इस कार्यक्रम में आप सबको क्या बताओ, प्रतीक्षा के आकुल घड़ी के पश्चात हमारे देवतुल्य माननीय राष्ट्रीय महामंत्री जी के आगमन से ही हम सबों का मन खुशी से उल्लासित हो जाता है, हम सबकी दुख दुविधा वहीं समाप्त हो जाती है। हमारे मान्यवर पहुँचे हैं, निश्चित रूप से हम सबों के लिए कोई नई आयाम लेके आए हैं, हम सबों के लिए कोई दिशा लेके आए हैं, वह दिशा जो हम सबको दृढ़ता देगी, वह दिशा जो हम सबको एक नई आयाम देगी, एक नई उड़ान देगी, जो हम सबको मंजिल तक पहुँचाएगी। প্রদীপ মন্ডল, প্রদীপ গোপাল জানা, সুপ্রিয় হালদার, পিন্টু হালদার, সমিত ¡Gracias!
যেহেতু আমাদের হাতে সময় কম আমরা একটু তাড়াতাড়ি করছি, শ্রদ্ধা জ্ঞাপন করবেন এবং সম্বর্ধনা দেবেন প্রদীপ দাস। অভিষেক বর্মাজির হাতে তার মোমেন্টাম তুলে দিচ্ছেন, প্রত্যেকে তৈরি থাকবেন। আমার দিল আমার ঝাড়খান, আজ কা উদ্দেশ্য সবসে বড়া উদ্দেশ্য হ্যাঁ কি হমলোক যে লড়াই লড় রহে থে 98 সে আভি আভি হমলোগো কা শ্রম মন্ত্রালয় মে বৈঠক হুই হ্যায় আর বীচ মে সন্ডে আ গিয়া তো হম আপনে সন্দেশ কো আপনে লোগো কো পৌঁছানে কে লিয়ে ইহাঁ তক আ গয়ে হ্যায় আর কল সে 11 বজে সে ফির হমারি বৈঠক হ্যায় और हम लोग भी इतना सोचे नहीं थे कि इतना जल्दी हम लोगों को मुकाम तक हम पहुंच पाएंगे, लेकिन कलकत्ता की धरती से जब लोगों ने आवाज़ लगाया और यह आवाज़ संसद तक गूंज गई, अब सरकार एक्शन में आ गया है, हमारी बैठक चल रही है, हो सकता है कल और विशेष खुशखबरी आप तक मिल जाएगा। धन्यवाद आप लोगों को, नमस्कार। सर जो राजेंद्र गुहाई जी नगाँव में जो एक मीटिंग किए थे वहाँ पे, तो मैं वहाँ पे था जी, क्योंकि मेरे को बंगाल से भेजा गया था। जी जी हाँ, आप मिले थे हमको रास्ता बैठे हुए, हम गुहाई साहब से भी बात की। यहाँ पे एक एलिगेशन आ रहा है कि यहाँ पे परमानेंट करने के लिए किसी बाहर से कुछ पैसे या रुपया का बात है यहाँ पे, कि कुछ पैसा अगर मिल जाएगा तो 40-50-20 हज़ार की या 2 लाख वट एवर कि हम लोग परमानेंट कर देंगे, ऐसा कुछ मे भी ये रूमर्स है, लेकिन ये कुछ सुनाई दिया था। तो उस टाइम भी आपने भी उसको बारे में कुछ वहाँ पे डिस्कस किया था, तो वो अभी भी जारी है, खास करके साउथ 24 जो परगना डिस्ट्रिक्ट है वहाँ पर, नहीं तो नॉर्थ 24 परगना है, साउथ में भी ये मुद्दा है। शायद आपको भी, आप लोगों को पता होगा, ऐसे इसमें थोड़ा अपना आप जान रहे होंगे या नहीं जान रहे हैं, जो ऐसे लोग काम कर रहे हैं उनको धीरे धीरे जेल भेजना प्रारंभ कर दिया गया है। लगभग 25 आदमी अभी तक जेल में है और भारत सरकार का पास इतना व्यवस्था है, फिर भी कुछ लोग उनके नाम पर, मंत्री के नाम पर, संतरी के नाम पर, कलेक्टर के नाम पर, DRM के नाम पर, GM के नाम पर करता। और हम लोग तो नॉन पॉलिटिकल हैं, हम लोग तो सरकारी व्यवस्था है नहीं, हम लोग अपना संगठन चला रहे हैं और हमारे पास तो प्रशासन है नहीं कि हम कुछ कर पाएंगे। लेकिन हमारे जो सेना है वो सेना को जहाँ मालूम होता है ऐसे लोग करते हैं, उसको प्रशासन के माध्यम से उसे पकड़वाने का काम किया जा रहा है। और अभी आप पता लगाएं, भभुआ बंद है, यूपी में बंद है, तमाम जगह बंद हो रहे हैं लोग, और कलकत्ता में अगर ऐसा हो रहा है तो यहाँ भी बंद होंगे लोग। और QR कार्ड का जो होने का प्रोसेस, QR कार्ड का प्रोसेस क्या होगा? QR कार्ड का प्रोसेस चल रहा है। अब मेन है कि मजदूर समझते हैं, लेबर, वह सबसे अंतिम, जहाँ शिक्षा का भी अभाव है और
पॉलिटिकल लोग भी बीच में घुसे हुए हैं। बहुत से लोग को लगता है कि अरुण पासवान आ गया तो हमारा सरकार चला जाएगा। बहुत लोगों को लगता है कि बीजेपी का आदमी है, कुछ लोगों को लगता है टीएमसी का आदमी है, कुछ लोगों को लगता है अरुण पासवान कांग्रेस का आदमी है। हम तो किसी का आदमी नहीं, हम तो मजदूरों का आदमी है। इसलिए लोग बहकाता है हमारे लोगों को, 10 आते हैं 20 पीछे रह जाते हैं, फिर आता है लोग। हमारा सपना था, हमने सोचा था कि रेलवे माल गोदाम में काम करने वाले मजदूरों को हक अधिकार मिलना चाहिए। अभी हम देख रहे हैं लगभग 25% से अभी लोग अभी तक नहीं जागे हैं, और ऐसे लोगों को हमारे साथी लोग जगाने का काम कर रहा है, हमारे बेटों लोग जगाने का काम कर रहा है। कुछ लोग जागते हैं तो आते हैं तो प्रोसेस लगा हुआ है, चल रहा है। हम तो चाहते हैं कि पूरा हिंदुस्तान का एक एक मजदूर का QR कार्ड बन जाए, हिंदुस्तान का एक एक मजदूर का जो उसका हक अधिकार है मिल जाए। हम तो यह प्रयास कर रहे हैं और यह हम चाहते हैं, और आपके माध्यम से भी। मीडिया देश का चौथा खंभा है, और जब तक आप लोग भी तो अपने तरफ से लोगों को जागृत कीजिए। यह नॉन पॉलिटिकल है, हम लोग किसी पार्टी से बिलोंग नहीं करते हैं, सिर्फ हमारा एक धर्म है, रेलवे माल गोदाम में काम करने वाले मजदूरों का हक अधिकार मिलना चाहिए। जब कूली को मिल गया, गैनमैन को मिल गया, पार्सल को मिल गया, पोर्टर को मिल गया, FCI का मिल गया, कोयला खदान को मिल गया, चौकीदार को मिल गया, टीचर को मिल गया, तो यही तो बचा है जिससे देश चल रहा है, जिससे रेल चल रहा है। सर ये देखिए, अभी फिलहाल 21 साल तक कोई भी गवर्नमेंट हो, ऐसा नहीं है कि इसी गवर्नमेंट में हमारा काम हो रहा है। हम एक वहाँ भी कलकत्ता में आप गुवाहाटी में भी बोला था, यही एक गवर्नमेंट ऐसा नहीं। आप कितना तत्पर हैं, आप कितना जोर से संघर्ष कर रहे हैं, आप कैसी लड़ाई लड़ रहे हैं, उसके ऊपर निर्भर करता है। सरकार के ऊपर निर्भर नहीं करता है, हमारे संगठन के ऊपर निर्भर करता है, हमारे कार्यकर्ताओं के ऊपर निर्भर करता है। वो जिस दिन जाग जाएगा, कोई सरकार रहेगा तो होगा। दीदी भी कुछ किया था जब सरकार में थी, हम लोगों ने धरना प्रदर्शन किया, उसने भी कुछ किया। मुकुल राय राज्यमंत्री था, उसने भी कुछ किया। पवन बंसल था, उसने भी कुछ किया। नीतीश कुमार था, वो भी कुछ किया। तो कहने का मतलब सरकार हमारी पर्सनल किसी से लड़ाई नहीं है, PS गोयल से लड़ाई नहीं है हमारी है। हमारी लड़ाई माननीय प्रधानमंत्री से नहीं है, हमारी लड़ाई व्यवस्था से, जो उस कुर्सी पर बैठेगा हमारे लोगों को काम नहीं करेगा उससे हमारी लड़ाई है, सीधा सिंपल। तो हम लोग की तरफ से हाँ ठीक है, हम फूड कापर साहब पेटियाँ बरकत सुनिए ना, आप जानते हो उसका कानून मंत्री हुआ करते थे, 32 वर्ष हमने लड़ाई लड़ा था। पेशेंस रखिए का था मतलब क्या हुआ, उसमें लोग 35 वर्ष लड़ाई लड़ा, 1-2 साल बच गया था, तो उस कब सरकार करेगा। तो कोई फसल था, उसने भी कुछ किया। नीतीश कुमार था, वो भी कुछ किया। तो कहने का मतलब सरकार हमारी पर्सनल किसी से लड़ाई नहीं है, PS गोयल से लड़ाई नहीं है हमारी है। हमारी लड़ाई माननीय प्रधानमंत्री से नहीं है, हमारी लड़ाई व्यवस्था से, जो उस कुर्सी पर बैठेगा हमारे लोगों को काम नहीं करेगा उससे हमारी लड़ाई है, सीधा सिंपल। तो हम लोग की तरफ से हाँ ठीक है, हम फूड कापर साहब पेटियाँ बरकत सुनिए ना, आप जानते हो उसका कानून मंत्री हुआ करते थे, 32 वर्ष हमने लड़ाई लड़ा था। पेशेंस रखिए का था मतलब क्या हुआ, उसमें लोग 35 वर्ष लड़ाई लड़ा, 1-2 साल बच गया था, तो उस कब सरकार करेगा। तो कोई जानता नहीं है, और लास्ट समय में 75% रोड पर रह गया, विश्वास नहीं किया संगठन पर, और सरकार के पास तो कोई खाका है नहीं। जो हम कार्ड बना के देते हैं, संगठन कार्ड बना के देता है, QR कार्ड बना के देता है, वह रजिस्टर दस्तावेज तो हम सरकार को देते हैं, तो सरकार तो हमसे पूछेगा। तो हम लोग यह कहते हैं पेशेंस रखिए कि माली मजदूर है, अशिक्षा है, अशिक्षित है, लोग बहकावे में लोग आ रहे हैं, जैसे बहुत से लोग हिंदुस्तान में इंद्र भगवान के रूप धारण किए हुए हैं। ऐसा लगता है लोग जब गरीब आदमी जब जागता है, आंदोलन करता है, अपने हक अधिकार को जब मांगता है, तो उसको लगता है इससे कैसे कुछ तपस्या करता था, तो भगवान जो इंद्र को लगता था कि मेरा सिंहासन छीन लेगा। तो कुछ पॉलिटिकल लोग ऐसे हैं जो यह रूमर उठाते हैं, या हमको तो ऐसा साजिश लगता है कि कुछ पॉलिटिकल लोग जो है या पैसा लेन देन करवा के, या संगठन को बर्बाद करने के लिए, या संगठन को बदनाम करने के लिए, ऐसे कुछ लोगों को, असामाजिक तत्व के लोगों को बीच में छोड़े हुए हैं, हमको तो ऐसा लगता है। सही बात है, आपसे आपको बहुत बहुत शुक्रिया, और उम्मीद करते हैं कि आप इतना जो मूवमेंट करते चल रहे हैं इतना दिन से, वो चलिए कुछ ही दिन में सक्सेस हो। इसने आपने जो कहा कि पेशेंस की जो बात आप कर रहे थे, मैं बहुत हर्षपूर्वक आपको ये सूचना देना चाहता हूँ कि इसी 5 दिसंबर को हमारी श्रम शक्ति भवन में श्रम मंत्रालय के साथ हमारी बैठक हुई है,
श्रम मंत्री महोदय ने कहा है कि जो पिछला जितने भी कानून जो पारित हुए हैं उस सारे कानून को मैं ख़त्म कर करके श्रम सुधार एक्ट के तहत में मैं 4 कोड ला रहा हूँ, और बहुत ही अच्छे समय पर आपके साथ हमारी बैठक हो रही है। आपकी जितनी भी डिमांड है, जो भी समस्याएं हैं, आप मुझे बिंदुवार तरीके से उसको रखने का काम करें, और मैं आपको विश्वास दिलाता हूं कि जो आज तक इस व्यवस्था में सरकार के साथ नहीं हुआ है वो सारा डिमांड आपको मैं पारित करूंगा, और उसको मैं शामिल करके स्टैंडिंग कमेटी को भेजने का काम करूंगा, और आपका जितना डिमांड उसको मैं लागू करने का काम करूंगा। मैं आपके माध्यम से भारतीय रेलवे माल गोदाम श्रमिक संघ के सभी सदस्यों को बहुत ही हर्ष के साथ सूचित करना चाहता हूं कि कल समय 11 बजे से श्रम मंत्रालय में हमारी विभिन्न पदाधिकारियों के साथ बैठक है। हमने सारा रिकॉर्ड कंप्लीट कर लिया है, और मज़दूरों का अभी तक तो हम जो लड़ाई लड़ रहे थे कि माल गोदाम के श्रमिकों के जो काम करें उनके लिए, लेकिन मैं उसमें एक बिंदु और जोड़ा हूं कि माल गोदाम में जो मज़दूर काम करते हैं उनके बच्चों के भविष्य के लिए भी उसमें मैं प्रावधान लाने जा रहा हूं, और मैं पूरे विश्वास के साथ कह सकता हूं इस बात को, जिस तरह से हमारे माननीय मंत्री महोदय जी के साथ हमारी बैठक हुई है कि हम जितने भी 12 डिमांड जो हमने रख रहे हैं, जो मज़दूरों की समस्याएँ हैं उनके फ्यूचर के लेकर के जो बातें हैं, वो सारी बातें स्टैंडिंग कमेटी तक भेजी जाएगी, और मुझे पूरा विश्वास है कि बहुत कम समय में वो आपके सामने लागू होने का काम है। अच्छा, आपके जो 12 डिमांड है, ये हम लोग पे आपसे निवेदन है कि यहाँ पे कोई प्रेस रिलीज नहीं है। नहीं, बिल्कुल 12 डिमांड हमें थोड़ा हम लोग को दे दीजिएगा बाद में। बिल्कुल मैं आपको चाहूंगा कि मैं दिल्ली में वो डिमांड जो मैं पेश करूंगा उसका एक कॉपी जो है आपको यहाँ के जोनल कमेटी और डिविजनल कमेटी के माध्यम से आप प्रेस तक जाएगा, और मैं चाहूंगा कि जब ये मीटिंग वहाँ हमारी सफलतापूर्वक होती है तो मैं पुनः आपके पास प्रेस कॉन्फ्रेंस के जरिए मैं आपके पास आऊं, और वहां जो भी बातें हुई, जो मांग डिमांड हमारा इशू हुआ, मैं आपके बहुत कम समय आपके समक्ष प्रेस कॉन्फ्रेंस के माध्यम से रखना चाहूंगा। थैंक यू।